और वो इसमें भी एम्बैरेस हो गई है। सॉरी, ओह गॉड, ओह फादर, आई हैव सिन्ड। और मैं साइड पे बैठा हूँ, मैंने कहा सॉरी क्यों? चीख बाहर ही नहीं है। भाई चीख बाहर आती है, दूसरे का मुंह गीला होता है, फिर आप सॉरी बोलते हो ना यार। What are you sorry about? बल्कि मेरी प्रेजेंस की वजह से तू खुल के नहीं चीख पाई। I am sorry। मैं रूम से बाहर जा रहा हूँ, तू अकेले में बैठ के अच्छे से अच्छी तो कर ले। और ये हम लौंडों को चीखते देख लो, हम आदमियों को। हमारी चीख नहीं होती, हमारा परफॉर्मेंस होता है। देखे कभी किसी अंकल को हरिओम माता रानी रक्षा करे।